हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टू इंजीनियर स्प्रेड। तो चलिए अब हम हमारा स्टार्ट करते हैं अगला क्वेश्चन। ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं यह है गेट 2020 मैकेनिकल के मॉर्निंग पेपर का आईसी इंजन का क्वेश्चन। ये आईसी इंजन का क्वेश्चन 2 मार्क्स का आया हुआ है, लेकिन काफी आसान क्वेश्चन है। चलिए आइए देखते हैं क्वेश्चन में क्या बात की गई है और इसको कैसे चुटकियों में सॉल्व कर सकते हैं हम। देखिए इस क्वेश्चन में बोला गया है मैकेनिकल एफिशिएंसी ऑफ एन ऑटो इंजन इज 80%। मैकेनिकल एफिशिएंसी कितनी दे रखी है? 80%, मतलब फ्रैक्शन में हो गई 0.8। इफ द हीट इनपुट इज 10 किलोवाट, हीट इनपुट दे रखा है हमें कितना? 10 किलोवाट, और साथ में हमें कंप्रेशन रेशियो भी दे रखा है 8। कंप्रेशन रेशियो इज 8। तो फाइंड द ब्रेक पावर। ठीक है, अब देखिए जैसे हमें क्वेश्चन में पूछा है ब्रेक पावर, तो सबसे पहले ये याद कीजिए कि ऑटो साइकिल और ब्रेक पावर, इससे रिलेटेड कोई मन में फॉर्मूला आ रहा है? हम बोलेंगे यार एक तो ब्रेक पावर का हमारा फॉर्मूला क्या था? एक तो ब्रेक पावर का फॉर्मूला है 2π/NT/60, लेकिन हम बोलेंगे उसके लिए ना n है ना t है, मतलब ये फॉर्मूला तो हम नहीं लगा सकते। ठीक है, नेक्स्ट एक और हमारे पास फॉर्मूला था क्या? इंडिकेट ब्रेक पावर बाय इंडिकेटेड पावर इज मैकेनिकल एफिशिएंसी। हाँ या ना फ्रेंड्स? तो हम बोल सकते हैं मैकेनिकल एफिशिएंसी इक्वल्स टू ब्रेक पावर बाय इंडिकेटेड पावर। मैकेनिकल एफिशिएंसी गिवन है, ब्रेक पावर पूछा है, अब बस इंडिकेटेड पावर हमें चाहिए। ठीक है, इंडिकेटेड पावर हम कहां से निकाल सकते हैं? अब देखिए उसी के लिए हमारे पास ये वाली चीजें दे रखी है। ठीक है, इंडिकेटेड पावर हमें निकालना है। सबसे पहले ये बताइए, हम इस कंप्रेशन रेशियो का यूज करके हमारे ऑटो साइकिल का एफिशिएंसी निकाल सकते हैं या नहीं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। आइए चलिए निकाल लेते हैं। हम अगर हमारे ऑटो साइकिल का एफिशिएंसी निकालें, कौन सा एफिशिएंसी? थर्मल एफिशिएंसी। ठीक है, तो हम क्या बोलेंगे? दैट विल बी 1 - 1 बाय कंप्रेशन रेशियो की पावर गामा -1। ठीक है, आइए वैल्यूज पुट करते हैं। 1 - 1 बाय कंप्रेशन रेशियो कितना है? 8 की पावर गामा -1। गामा क्या रखेंगे हम? गामा इज 1.4 -1 दैट विल बी 0.3। ठीक है, अब क्योंकि ये गेट का क्वेश्चन है तो मतलब कैलकुलेटर तो आपको मिला होगा वर्चुअली, तो आप वर्चुअल कैलकुलेटर का इस्तेमाल कीजिए। हम इसका इस्तेमाल करते हैं और इसका आंसर निकाल लेते हैं हम। 8 की पावर 0.3 दैट विल बी 1.866, 0.464। ठीक है, ये आ गया मेरा 0.464। ये तो आ गई मेरी थर्मल एफिशिएंसी। ये लीजिए फ्रेंड्स। अब हम बोलेंगे सर आप तो कुछ ब्रेक पावर के लिए इंडिकेटेड पावर पहले निकालना चाह रहे थे, लेकिन ये क्या आ गया? तो फ्रेंड्स थर्मल एफिशिएंसी, इसके अलावा एक और फॉर्मूला होता है क्या? बहुत बेसिक सा अंडरस्टैंडिंग है। थर्मल एफिशिएंसी इज हीट इनपुट कितना हम दे रहे हैं और आउटपुट में हमारे पास क्या आ रहा है? इंडिकेटेड पावर। ठीक है, तो यहां से हम क्या बोल सकते हैं? इधर से हम बोल सकते हैं क्लियरली कि इंडिकेटेड पावर इक्वल्स टू 0.464 इंटू हीट इनपुट। सो दैट विल बी 0.464 इंटू हीट इनपुट कितना है? 10 किलोवाट। ठीक है, तो हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे, दैट विल बी 4.64 किलोवाट। ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा इंडिकेटेड पावर भी आ चुका है। अब इस इंडिकेटेड पावर को हम इसमें रख देते हैं। मैकेनिकल एफिशिएंसी क्वेश्चन में गिवन है 0.8 इक्वल्स टू ब्रेक पावर डिवाइडेड बाय इंडिकेटेड पावर कितना है? 4.64 किलोवाट। तो ब्रेक पावर आपका कितना आ जाएगा? 4.64 into 0.8 that will be 3.712 kilowatts। ठीक है फ्रेंड्स, तो ब्रेक पावर क्वेश्चन में पूछा था, हमारा ब्रेक पावर आ गया है 3.712। समझ में आया फ्रेंड? अब बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है, कई बार बच्चे हमसे यह सवाल पूछते हैं कि सर ये क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, उसका डायरेक्शन कैसे पता चले? मतलब किस डायरेक्शन में हम क्वेश्चन अटेम्प्ट करें ये कैसे पता चलता है? तो देखिए फ्रेंड, सबसे पहले मैंने क्या कहा था? क्वेश्चन में पहले गिवन डाटा लिखा मैंने और उसके बाद क्वेश्चन में बोला है ब्रेक पावर फाइंड आउट कीजिए। अब ब्रेक पावर से रिलेटेड सबसे पहले कॉन्सेप्ट याद कीजिए। ब्रेक पावर का फॉर्मूला कहां कहां आया था? मैंने कहा था एक फॉर्मूला तो ये है ब्रेक पावर का, लेकिन ना आरपीएम गिवन है ना टॉर्क गिवन है, तो हम क्या कर सकते हैं? इस फॉर्मूले को नहीं लगा सकते। ठीक है, इसको साइड में हटाया। दूसरा ब्रेक पावर का एक फॉर्मूला, अब देखिए ब्रेक थर्मल एफिशिएंसी वगैरह वगैरह ऐसे बहुत सारे फॉर्मूले, लेकिन उनसे रिलेटेड गिवन टर्म यहां नहीं है। ठीक है, तो ब्रेक पावर बाय इंडिकेटेड पावर होती है हमारी मैकेनिकल एफिशिएंसी, और क्वेश्चन में ऑलरेडी मैकेनिकल एफिशिएंसी दे रखा है तो हम इस फॉर्मूले को लगाएंगे, लेकिन इस फॉर्मूले में इंडिकेटेड पावर चाहिए थी। फिर मैंने देखा बाकी के गिवन टर्म्स क्या है, इसीलिए हम कहते हैं बार बार जब भी आप कोई क्वेश्चन करते हैं तो पहले गिवन चीजें लिख लीजिए, फिर क्वेश्चन को साइड में रखो और इनको ही बार बार देखते रहो। देखो इसका तो हमने यहां यूज कर लिया,
लेकिन इंडिकेटेड पावर मिल नहीं रही, मतलब इनके यूज से मिलेगा। अब आरसी कहां आता है, ऑटो साइकिल के एफिशिएंसी में हम आरसी लगा सकते हैं, 1 - 1 बाय आरसी की पावर गामा -1। लेकिन इस थर्मल एफिशिएंसी को हम एक और फॉर्म में बोल सकते हैं, दैट इज इंडिकेटेड पावर बाय हीट इनपुट। हीट इनपुट भी गिवन है, तो यहां से हमारा इंडिकेटेड पावर आएगा, उसको उठा के यहां डाल दिया तो ब्रेक पावर निकल के आएगा 3.712 किलोवाट। समझ में आया फ्रेंड्स? बिल्कुल इसी तरीके से हमने हमारे वीडियो सॉल्यूशंस में भी काफी डिटेल में एक्सप्लेन किया। कौन से वीडियो सॉल्यूशंस? माय डियर फ्रेंड्स, इंजीनियर्स प्राइड ने वीडियो लेक्चर्स का एक बहुत ही बड़ा एंड बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड एक सेटअप बनाया है, जिसमें हमने हर टॉपिक, मैकेनिकल इंजीनियरिंग के हर सब्जेक्ट के हर टॉपिक को बहुत ही डिटेल में एक्सप्लेन किया। और सिर्फ उतना ही नहीं, जितने भी इंडिया में एग्जाम्स होते हैं, गेट, आईईएस, आईएएस, आईएफएस, एसएससी, जेई, डीआरडीओ, इसरो, कोई और पीएसयू या स्टेट एई, जेई, इन सभी के मैकेनिकल इंजीनियरिंग के उस गिवन सब्जेक्ट में आए हुए क्वेश्चंस को, हर एक क्वेश्चन के वीडियो सॉल्यूशंस भी हमने प्रोवाइड किया है। अगर आप चाहें, अगर आप डेमो देखना चाहते हैं या फिर आप कोई भी लेक्चर्स परचेज करना चाहते हैं, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में गिवन नंबर्स पे आप बेहिचक कभी भी कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। समझ में आया फ्रेंड्स? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इन केस अगर आप कुछ लिखना चाहते हैं तो वीडियो को यहीं पॉज कर लीजिए, लिख लीजिए, फिर हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।